एक आदमी जंगल के किनारे एक छोटी सी झोंपड़ी में रहता था। उसके साथ 3 जानवर थे। एक कुत्ता, एक बिल्ली और एक तोता। कुत्ता वफादार था, बिल्ली निराली और तोता बातूनी। वो रोजाना जंगल से लकड़ियां काट कर लाता। बिल्ली दूध पीती, कुत्ता उसकी हिफाजत करता और तोता रोज नई बातें सिखाता। एक दिन जंगल में शेर आ गया, मगर कुत्ते की भौंक, बिल्ली के पंजे और तोते की चीखों ने शेर को भगा दिया। आदमी मुस्कुराया और बोला, मेरे जानवर मेरी दौलत हैं। वो सब खुशी से झोंपड़ी में लौट आए, लेकिन किसी ने उनको लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।